तो आज हम बनाने जा रहे हैं मज़ेदार सी रेसिपी मैंगो डे के लिए। बाज़ार में खूबसूरत से पीले पीले मैंगो आए हुए हैं, तो सोचा इनसे कोई मज़ेदार सी चीज़ बनाई जाए और इंजॉय किया जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, तो कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। ये एक दिन पहले की वीडियो है जिसमें हम लोग गए थे इम्तियाज़ का नगर की कुछ शॉपिंग करने के लिए और कुछ ग्रोसरी वगैरह करने के लिए। हाँ, घर के लिए लाना था गोश्त और कुछ फ्रूट्स वगैरह। तो फिर हम लोगों ने मटन और चिकन फ्राई किया और आजकल तो जूसी किस्म के सेब भी आए हुए हैं, तो आप ज़रूर सेब का जूस वगैरह निकाल के बच्चों को भी खिलाएं। अगर आप ग्लोइंग फेस और खूबसूरत सा फेस चाहते हैं तो आपको इंग्रेडिएंट का इस्तेमाल में लाना चाहिए। तो जी, ये होगी हमारी शॉपिंग। तो इसके लिए मैंने ली है क्रीम और मैंगोज़ को मैंने क्यूब्स में काट कुछ मैंगो मैंने उनको पेस्ट बना लिया और फिर उस पेस्ट में मैंने क्रीम शामिल कर लिया, उसको मिक्स कर लिया। फिर इसके लिए मैंने लिया सुपर बिस्किट, जिसका मैंने चूड़ा बना लिया और बेस में मैंने खिला दिया है बिस्किट। फिर उसके बाद उसके ऊपर क्रीम केक लेयर लगा दिया और फिर बीच में क्यूब्स में कटे हुए मैंगो डाल दिए। ये एक मुख्तसर सी मज़ेदार सी रेसिपी है जिसको खाकर सारे इंजॉय कर सकते हैं। तो फिर जो मैंगो कपल पे मैंने बनाया था उसको मैंने पाइपिंग बैग में डाल के तो फिर उससे खूबसूरत डिज़ाइन क्रिएट किया है। तो ये एक मज़ेदार सी रेसिपी अपने के लिए तैयार है। आप भी घर में इसको बनाएं और इंजॉय करें। तो यहाँ पे हो गई है हमारी मैंगो पार्टी स्टार्ट। इसमें जो मैंने डिज़र्ट बनाया है ये वो वाला डिज़र्ट नहीं है जो मैंने पीछे आपको बताया है। इसके लिए मैंने एक और डिज़र्ट बनाया था क्योंकि मैंगो पार्टी नेक्स्ट डे हुई थी, तो फिर मेरा माइंड चेंज हो गया। तो फिर मैंने कोई और रेसिपी इसके लिए बनाई। तो ये रेसिपी भी मैं आपके साथ शेयर करूँगी।
सब ने एक दूसरे को फ्रूट मैंगो खिलाए, खाए, डिज़र्ट खाया और सब ने खूब तारीफ़ की, बहुत मज़े की बनी थी। तो हैव फन। चलें, आप ज़रूर मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू, बाय बाय।